बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर बहरिया टाउन कराची से मैं हूं राना शहबाज अहमद और मेरे साथ मौजूद हैं राना अत्थर जो कि रियल एस्टेट कंसल्टेंट है हमारे पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स के ही। इस वक्त हम रोड 15 जो है प्रीसेंट 27 में मौजूद हैं और बेसिकली आज यहाँ पर वीडियो बनाने का जो मकसद है, एक तो आपको प्रीसेंट 27 में जो काम चल रहा है मस्जिद का उसके बारे में आपको थोड़ा सा बताना और ऑन ग्राउंड 27 में खड़े होकर आपको जो है वो प्रीसेंट 27 के बारे में इसका जो काम चल रहा है, रोड बन गए हैं, डीपीज़ लग चुकी हैं, ये सारी चीज़ें जो है वो आपको दिखाना। ये सारे जो सवालात हैं वो इंशाल्लाह हम करेंगे अपने भाई अत्थर से। जी अत्थर भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह उसने खैरियत से हैं। जी अत्थर भाई मुझे ये बताइएगा कि जो प्रीसेंट 27 है, इस वक्त हम प्रीसेंट 27 में मौजूद हैं, इसका मेन गेट से डिस्टेंस और इसकी सराउंडिंग और इसमें विलास भी हैं, प्लाट्स भी हैं, इनसे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन करेंगे। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो है वो आप मेन गेट से डिस्टेंस और इसकी सराउंडिंग के बारे में ज़रा बता दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल शुरू करता हूँ मेन गेट से प्रीसेंट 27 की डिस्टेंस के हवाले से। तो बताता चलूँ कि मेन गेट से जो है वो तकरीबन 12 से 13 किलोमीटर का ये डिस्टेंस बनता है प्रीसेंट 27 का, जो कि बिल्कुल अली ब्लॉक को क्रॉस करते हुए आगे हमारा मेन जिना एवेन्यू पे ऊपर लंदन ब्रिज आ जाता है और लंदन ब्रिज क्रॉस करते लेफ़्ट साइड के ऊपर प्रीसेंट 27 आ जाता है। जी अच्छा, इसकी सराउंडिंग में आप ज़रा बताएंगे कि इसके गिरदोनवाह में कौन से प्रीसेंट हैं जो इसको टच करते हैं और कौन कौन से प्रीसेंट हैं जो इसके बिल्कुल सामने हैं, ज़रा ये भी बता दीजिए। देखें बिल्कुल इसको फेस करता हुआ प्रीसेंट 27A है और फिर बिल्कुल इसके फ्रंट के ऊपर गोल्फ सिटी आ जाता है। लंदन ब्रिज के ऑपोजिट साइड पे प्रीसेंट 27 के ऑपोजिट साइड पे आ जाता है प्रीसेंट 15, 15A, 15B और बिल्कुल इसके लेफ़्ट साइड पे आ जाता है प्रीसेंट 28 जहाँ पे डांसिंग फाउंटेन है। अच्छा, हम अपने व्यूवर्स को कंस्ट्रक्शन के हवाले से भी कुछ यहाँ पर बताना चाहेंगे जो कि प्रीसेंट 27 में आज हमारे PPL होम्स जो हमने नया लॉन्च की है कंपनी, उसका जो डिगिंग आज यहाँ पर स्टार्ट की गई है। अगर मेरे कैमरा मैन आपको दिखा सकें तो हमारे जो है वो बिल्कुल सामने जो है वो डिगिंग का काम शुरू है और कंस्ट्रक्शन के हवाले से भी हम जो है वो बहरिया टाउन कराची में सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं और PPL होम्स और हाईटेक ये दोनों की तरफ से ये प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। और इसकी कॉस्ट के बारे में अत्थर भाई हमें ज़रा बताइएगा कि 125 स्क्वायर यार्ड का जो प्लाट के ऊपर जो घर तमीर होता है उसमें टोटल जो है वो कॉस्ट कितनी आती है? देखें हमने जो एक मयार रखा है कंस्ट्रक्शन का, उसके हवाले से जो हमने पेमेंट प्लान बनाया है या हमने जो शेड्यूल बनाया है कंस्ट्रक्शन के हवाले से, तो हमने जो 125 स्क्वायर यार्ड की जो कंस्ट्रक्शन रेट रखा है, हमने तकरीबन 75 लाख जो है इसका कंस्ट्रक्शन रेट रखा है। A+ कंस्ट्रक्शन हम अच्छा करेंगे अपने कस्टमर। जी अत्थर भाई, ये जो हमारे आसपास जो प्लाट हैं, अगर यहाँ पर कोई क्लाइंट जो है वो प्लाट लेकर यहाँ पर कंस्ट्रक्शन करना चाहता है तो प्लाट कितने का मिलेगा और उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन कॉस्ट कितनी आएगी, जो मतलब कि उसका घर जो है वो मुकम्मल हो जाएगा, इसके बारे में भी ज़रा बता दें। देखिए इस टाइम जिस एरिया में हम मौजूद हैं रोड 15 प्रीसेंट 27 में बिल्कुल मस्जिद हमारे सामने जो है वो कंस्ट्रक्शन होती नज़र आ रही होगी आपको। इस एरिया में आपको पोजेशनेबल प्लॉट जो है तकरीबन आपको 37 से 38 लाख में आपको मिल जाता है। अगर कोई प्लॉट जो है वो कॉर्नर या कोई बॉलीवुड रोड हो तो वो आपको 40-42 लाख में मिल जाएगा यहाँ पे। जी नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं प्रीसेंट 27 में और मेरे कैमरामैन अगर आपको दिखाएं तो हमारे बिल्कुल जो सामने है वो प्रीसेंट 25 के जो विलास हैं वो भी मतलब कि फुल तैयारी में है। यहाँ पर फैमिलीज़ जो हैं वो आ रही हैं, यहाँ पर रिहाइश है लोगों की और मस्जिद भी का काम भी बड़ी तेज़ी से जारी है और यहाँ पर गैलरी का काम भी बड़ी तेज़ी के साथ जारी है। प्रीसेंट 27 में आप अगर प्लाट लेना चाहते हैं या अपना घर जो है वो आप तमीर करवाना चाहते हैं या किसी किस्म का भी कोई सेल परचेज़ करना चाहते हैं प्रीसेंट 27 के अलावा भी पूरे बहरिया में, तो आप हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। हमारे नंबर्स जो हैं वो स्क्रीन के नीचे मेंशन किए होंगे। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।